जी अस्सलाम वालेकुम। आप सबको कोड डॉट मैथ में वेलकम करते हैं। हमारा टाइपिंग का कोर्स जारी है और आज हमारा 4th लेक्चर है। तो अगर आपने हमारे प्रीवियस लेक्चर अभी तक नहीं सुने तो पहले प्रीवियस लेक्चर देखिए ताकि जो चीज़ें आपको बता दी गई हैं आपको उनके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन हो और फिर हम आगे बढ़ सकें। जैसा कि आपको पता है कि मैंने आपको बताया था कि ये कोर्स हमारा 10 दिन का कोर्स होगा और इंशाल्लाह 10 दिन में हम कंप्लीट करेंगे। अगर आप हमारे साथ रहें और 10 दिन आपने हमें टाइम दिया और जो मैं आपको इंस्ट्रक्शन बता रहा हूँ आपने वो फॉलो की, आप बहुत ही अच्छी तरीके से टाइपिंग सीख जाएंगे। आपको किसी एकेडमी या किसी इदारे में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए आज लेक्चर शुरू करते हैं। मैं आपको प्रीवियस चीज़ें एक मरतबा रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था, हमने कीबोर्ड के लेआउट के बारे में देखा था और हमें देखा था कि इसको होम रो कहते हैं, इसको अपर रो कहते हैं, इसको बॉटम रो कहते हैं, इसको नंबर रो कहते हैं, ये स्पेस बार है, ये 2 शिफ्ट के बटन होते हैं, ये एंटर का बटन होता है, ये बैक स्पेस का बटन होता है, ये कैप्स लॉक का बटन होता है और ये टैब का बटन होता है। और मैंने आपको डिटेल में बताया था कि इनको ये नाम क्यों दिए जाते हैं। उसके बाद मैंने आपको होम रोज़ के बारे में बताया था कि होम रो में हमने कौन सी उंगली किस बटन पर रखनी है। और उसके साथ ही नेक्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि ये 2 बटन हैं G और H, इनको कैसे प्रेस करना है। तो आज हम ये देखेंगे कि हमारी जो होम रोज़ है ये कंप्लीट हो गई है। तो हमने ये जो अपर रो है, अपर रो, इसको कैसे प्रेस करना है, किस उंगली से प्रेस करना है। तो आज सबसे हम पहले देखते हैं कि हमने होम रोज़ पर कैसे उंगलियां रखनी है। तो A S D F सेमीकोलन L K J और ये स्पेस बार, ये हमने आपको बता दिया था। और इसके बाद आपको बताया था कि अगर G को आपने प्रेस करना है तो क्या करना है, H को प्रेस करना है तो किस उंगली से करना है, G को इस उंगली से प्रेस करना है और फिर वापस, H को इस उंगली से प्रेस करना है और फिर वापस। और ये बात आपने ध्यान रखनी है कि जब भी आप कोई की प्रेस करेंगे तो आपको दोबारा वापस इसी होम रोज़ पर आ जाना है। यानी जैसे आपने H प्रेस किया दोबारा G पर, G प्रेस किया दोबारा F पर। तो आज हम देखते हैं कि हम ये जो अपर रो है इसको कैसे प्रेस करेंगे। तो आप पहले उंगलियां रख लें, हम A S D F J K L सेमीकोलन, ये होगी और ये उंगलियां इन दोनों से, ये भी होगी, ये रोज़ कंप्लीट हो गई। अब अपर रो पर क्या करना है कि आपने ये जो छोटी उंगलियां इधर से शुरू करना है, K, ये W, E और इधर R, यानी आपने ये इधर उंगली रखनी है ना। इधर जब उंगली रखेंगे Q को इससे प्रेस करेंगे, W को इससे प्रेस करेंगे, E को इससे प्रेस करेंगे, R को इससे प्रेस करेंगे और साथ ही T को भी इसी उंगली से प्रेस करेंगे, T को भी इसी उंगली से। यानी ये जो उंगली है ना, ये बहुत से बटन प्रेस करती है, ये भी प्रेस करती है, ये भी प्रेस करती है, ये भी प्रेस करती है और ये भी प्रेस करती है। अब दोबारा देखें कि छोटी उंगली से Q को प्रेस करना है, वापस W को इससे फिर वापस, E को इससे फिर वापस, R को इससे फिर वापस, T को भी इसी से। और आप इधर क्या करना है कि ये जो छोटी उंगली है इसको इधर रखना है, P, इधर O, A I, U और Y, इन इससे फिर 2 बटन प्रेस करने, U और Y। अब देखिए कैसे, सेमीकोलन L K J, P को प्रेस करने तो P फिर वापस, O को प्रेस करने O फिर वापस, I को प्रेस करने I फिर वापस, U फिर वापस और Y फिर वापस। जैसे हमने इस उंगलियों से 4 बटन प्रेस किया था, R T J F, बिल्कुल ऐसे ही इस उंगली से इन 4 बटन प्रेस करने, J U Y और H से। तो आप एक मतलब दोबारा देख लीजिए कि हम इधर उंगलियां रखेंगे A S D F सेमीकोलन L K J और इस अंगूठे को इधर प्रेस स्पेस बार पर। इसके बाद हम ऊपर वाली रोज़ को कैसे प्रेस करेंगे, हम P से इसको प्रेस करेंगे, O से इसको प्रेस करेंगे, I को इससे प्रेस करेंगे, U को इससे प्रेस करेंगे, Y को इससे प्रेस करेंगे, Q को इससे प्रेस करेंगे, W को इससे प्रेस करेंगे, E को इससे प्रेस करेंगे, R को इससे प्रेस करेंगे और T को भी इसी से प्रेस करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि ये हमारी पूरी लाइन क्या होगी, कंप्लीट हो गई। इस वजह से आपने जब कभी भी प्रैक्टिस करनी है तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इधर होम रोज़ पर अपनी उंगलियां रख लेनी है इधर। तो आपने प्रैक्टिस करके क्या करना है, Q को प्रेस करें, Q, फिर A को, W को, S को, E को, D को, R को, F को, फिर T को, फिर स्पेस बार को प्रेस कर दें, सेमीकोलन को, P को, L को, O को, K को, I को, J को, U को और फिर स्पेस बार को। तो आपने इस तरह प्रैक्टिस जारी रखनी है। मैं आपको एक मतलब फिर बता देता हूँ कि आपने कैसे करना है। आपने सबसे पहले इधर उंगलियां रखनी है, इधर इधर ये उंगली होंगी। अब Q को प्रेस करें, A को प्रेस करें, W को प्रेस करें, S को प्रेस करें, E को प्रेस करें, D को प्रेस करें, R को प्रेस करें, F को प्रेस करें, फिर स्पेस दे दें, सेमीकोलन को प्रेस करें, P को प्रेस करें, L को प्रेस करें, O को प्रेस करें, फिर K को प्रेस करें, I को प्रेस करें, फिर J को प्रेस करें, U को प्रेस करें और फिर क्या करें, स्पेस बार दे दें। और इसके साथ ही इन 2 उंगलियों से इसको भी प्रेस करना है, T को भी प्रेस करना है और Y को भी प्रेस करना है और जैसे ही प्रेस करना है तो दोबारा वापस आ जाना है।
तो आपने इसकी 2 घंटे सुबह और 2 घंटे शाम प्रैक्टिस जारी रखनी है ताकि आप अच्छे तरीके से इनको सीख सकें। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे अगले लेक्चर के साथ मुलाकात होती है। शुक्रिया।